Hello friends, hi once again welcome back to click nicer and sattamphotography.com। सो आज मैं आपके साथ टाइम लैप्स वीडियो शेयर करना चाहता हूँ। सो एज यू नो टाइम लैप्स वीडियो हर मोबाइल में आजकल अवेलेबल है, और अगर ये हर मोबाइल में अवेलेबल नहीं भी है, आप ऐप डाउनलोड करके रिकॉर्ड ऑन करके छोड़ दीजिए, या अगर आपके मोबाइल में टाइम लैप्स वीडियो है ही नहीं और ऐप में भी नहीं मिल रहा, तो वीडियो को पूरा 1 घंटे के लिए रिकॉर्ड कीजिए एंड उससे कोई भी वीडियो एडिटर में फास्ट मोड अप टू 5 पॉइंट्स 6 पॉइंट्स 10 पॉइंट्स लगा के फास्टर बना के आप एडिट कर सकते हैं। सो टुडे आई एम गोइंग टू शेयर यू टाइम लैप्स वीडियो माय सीक्रेट। सो यहाँ पे एक बिल्डिंग बन रही है, कंस्ट्रक्शन चल रहा है और कंक्रीट अप एंड डाउन लिए जा रहे हैं। सो मैं आपके साथ एक टाइम लैप्स वीडियो शेयर करना चाहता हूँ। सो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन टाइम लैप्स वीडियो देखिए मेरे साथ। सो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन चल रहा है और कंस्ट्रक्शन वर्कर्स पुली लगा के यहाँ पे खींच रहे हैं और ये अप एंड डाउन हो रहा है। और साथ ही मैंने अपना मोबाइल जो Redmi 9 है यहाँ पे लगा के शूटिंग स्टार्ट कर दिया है, Redmi 9, और यहाँ पे ये टाइम लैप्स वीडियो 1 आवर के लिए सेट किया गया है। सो आइए फुल एंड फाइनल प्रोडक्ट इसका हम चेक करेंगे। सो एन्जॉय एंड हैव फन। So I hope you have enjoyed my time-lapse video shortcut trick with any of the phone जिसमें ऑलरेडी इनबिल्ट time-lapse वीडियो है, या अगर नहीं भी है वीडियो ऐप के थ्रू time-lapse वीडियो आप बना के उसका स्पीड इंक्रीज करके आप एडिट कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग क्लिक नाइसर एंड सत्यम फोटोग्राफी। सो थैंक यू, प्लीज़ डू लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर। बाय।